शापित हवेली। एक पुराने पहाड़ी गांव के किनारे घने वट वृक्षों के बीच खंडहर जैसी हवेली खड़ी थी। गांव वाले कहते थे कि वो हवेली शापित है। कई लोग वहां रात में गए, पर कोई वापस नहीं लौटा। राहुल और उसके दोस्त कॉलेज की छुट्टियों में गांव घूमने आए थे। उन्होंने गांव वालों से हवेली की कहानियां सुनी। गांव के बुजुर्ग बोले, बेटा, उस हवेली में कदम मत रखना। आधी रात को वहां से औरत की चीखें सुनाई देती हैं और खिड़कियों में जलती लाल आंखें दिखती हैं। लेकिन युवाओं को ये सब अंधविश्वास लगा। रोमांच के शौकीन राहुल ने तय किया कि वो रात को हवेली में जाकर सच्चाई पता करेगा। आधी रात चारों दोस्त टॉर्च लेकर हवेली पहुंचे। दरवाजा धकीलते ही पुरानी लकड़ी चरमराई। अंदर घुप अंधेरा था। दीवारों पर जाले लटके थे। अचानक ठंडी हवा का झोंका आया और टॉर्च अपने आप बुझ गई। सन्नाटे में केवल उनकी धड़कनें सुनाई दे रही थीं। हॉल में उन्हें टूटा हुआ दर्पण दिखा, जिस पर खून जैसे लाल धब्बे बने थे। राहुल ने जब टॉर्च दोबारा जलाया तो क्षण भर के लिए दर्पण में एक औरत का चेहरा दिखाई दिया, सफेद कपड़ों में, खाली आंखों के साथ। किसी अदृश्य शक्ति ने दरवाजा जोर से बंद कर दिया। दीवारों से फुसफुसाहट सुनाई दी, यहां से चले जाओ। एक दोस्त की गर्दन पर अचानक नीले निशान उभर आए, मानो किसी ने गला दबाया हो। सभी घबराकर सीढ़ियां चढ़े। ऊपर एक कमरे में उन्होंने पुरानी डायरी पाई। उसमें लिखा था, मैं इस हवेली की आखिरी मालकिन थी। मेरे ही परिवार ने मुझे धोखा देकर यहीं मार डाला। जब तक मेरा बदला पूरा नहीं होगा, मेरी आत्मा चैन से नहीं सोएगी। डायरी पढ़ते ही अचानक कमरे का दरवाजा अपने आप बंद हो गया। मोमबत्ती अपने आप जल उठी और उसी लौ में सफेद कपड़ों वाली औरत की परछाई उभरी। उसकी आंखें खून जैसी लाल थीं और उसने चीख कर कहा, तुम लोग क्यों आए हो? ये हवेली मेरी है, यहां से भागो। डर के मारे सभी दोस्तों ने खिड़की तोड़कर भागने की कोशिश की, लेकिन खिड़की के बाहर केवल घना अंधेरा और अनगिनत हाथ उन्हें खींचने लगे। किसी तरह राहुल और उसके दो दोस्त हवेली से बाहर भाग निकले, लेकिन एक दोस्त हमेशा के लिए गायब हो गया। गांव लौटकर उन्होंने देखा, उस दोस्त का चेहरा हवेली की टूटी खिड़की में अब भी दिखाई दे रहा था, जैसे वो हमेशा के लिए वहां कैद हो गया हो। गांव वाले बोले, हमने चेतावनी दी थी, उस हवेली से जो अंदर जाता है कभी पूरा वापस नहीं आता। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। घंटी का बटन दबाइए ताकि हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।